ब्रोंकाइटिस। नमस्कार, दादी योगा चैनल में आपका स्वागत है। प्रदूषित हवा के कारण कई बैक्टीरिया और वायरस हवा में पनपने लगते हैं और जब ये बैक्टीरिया और वायरस श्वास के साथ हमारे संपर्क में आते हैं तो श्वसन तंत्र को संक्रमित करते हैं और श्वसन तंत्र संक्रमित होने पर ही अक्सर सर्दी, जुखाम, फ्लू, निमोनिया, बैक्टीरिया, तपेदिक और यूसिनोफिलिया, साइनोसाइटिस या ब्रोंकाइटिस ये समस्या आती है। ब्रोंकाइटिस मुख्य श्वास नली और उसकी शाखाओं में सूजन को कहते हैं और इसकी शुरुआत सिंपल सर्दी, जुखाम और फ्लू से ही होती है। फिर ये फैलते फैलते निम्न श्वास नलिकाओं को पूरी संक्रमित कर लेता है और इससे व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत आती है और ये दो प्रकार का होता है, एक्यूट और क्रॉनिक। एक्यूट ज़्यादातर बच्चों को होता है और सही ढंग से इसका उपचार कर लिया जाए तो ये जल्दी ठीक भी हो जाता है, 7-8 दिन में ठीक हो जाता है। और क्रॉनिक वृद्धों को या अधेड़ों को होता है सबसे अधिक। लेकिन ये बिगड़ता तभी है जब एक्यूट का उपचार जल्दी न कर लिया जाए, तब ये फैल करके पूरी श्वास नलिकाओं में कफ बिल्कुल भर जाता है और सांस लेने में बहुत दिक्कत आती है। इसका जो कारण है मैं आपको बताऊं, कारण है ठंड या नमी वाली जगह पर रहना, यानी सीलन भरी जगह पर रहने वालों को ये होता है, या फिर धुआं या धुंध हो उसके बीच में अगर हम श्वास ले रहे हैं तो भी ये संक्रमण हो सकता है। धूम्रपान करने वालों को तो होता ही है। मुख से जो लोग श्वास लेते हैं उनको भी ये समस्या आती है। और इसमें एक बात और है, जब भी पहले पेट खराब होगा, कब्ज होगा, उसके बाद ये समस्या बहुत जल्दी दिखाई पड़ती है। यानी जिनका पेट जल्दी जल्दी खराब होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है, उनको ये समस्या भी आती है। ठंड लग जाने से भी ये समस्या आती है, या फिर व्यक्ति में प्रतिरोधक क्षमता ही कम हो, रोगों से लड़ने की क्षमता यानी शरीर से कमजोर हो, तो ये हो सकता है। अब इसके कारण तो मैंने आपको बताए, लेकिन इसके जो लक्षण है, सबसे पहले सूखी खांसी होती है और ऊपरी तरफ पसलियों में दर्द भी होता है। छाती में जकड़न महसूस होती है क्योंकि कफ भरा होता है। सांस लेने में थरथराहट की आवाज़ आती है, सांस फूलता है और रोग बढ़ने पर बुखार तक हो जाता है। ये इसका साधारण लक्षण बता रही हूँ कि ये इसके लक्षण हैं। और इसके अंदर मॉडर्न मेडिसिन में तो एंटीबायोटिक ही दी जाती है और एंटीबायोटिक के बारे में हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि ये किडनी को जाके डैमेज करता है और छोटे बच्चों की इम्यूनिटी को धीरे धीरे और कमज़ोर भी कर देता है, बड़ों को भी नुकसान करता है। तो ये इतना सरल, इसका उपचार हालांकि योग में बहुत सरल है। अगर आप योग के साथ जुड़ते हैं तो एक तो ये समस्या आगे नहीं आती है, और आ गई है तो बहुत जल्दी इसका उपचार भी संभव है। लेकिन हाँ, इसमें आहार का ध्यान रखेंगे तो बहुत जल्दी से ठीक हो जाएंगे। मैं आपसे अधिक बोलूँ, ये समस्या अगर जब भी हो तो योग की 2 क्रियाएं इसमें बहुत लाभप्रद है। एक है जल नीति, दूसरा है कुंजल। जल नीति यानी एक जल नीति का पात्र आता है जो मैंने जल नीति का वीडियो भी बना के डाला हुआ है, आप उसमें देख सकते हैं। और उससे हम जब जल नीति करते हैं तो नेशनल पैसेज जो है बिल्कुल क्लियर हो जाता है और बहुत अच्छा लगता है, हल्कापन आता है श्वास लेने में। और दूसरा कुंजल, ये कुंजल की क्रिया इतनी जादू भरी है कि जब भी अगर आपको सर्दी जुकाम हो तो आप कुंजल कर लें, कफ बाहर आने से आपको बहुत राहत मिलती है। और अगर शुरू में 5-6 दिन लगातार कर लें तो ये ठीक भी हो जाता है। कुंजल करना कोई मुश्किल नहीं है, आप एक बार किसी भी केंद्र में जाके सीख लें। मैं खुद भी सिखाती हूँ, लेकिन आप जहाँ हैं वहाँ अपने योग के केंद्र में जाके सीख लें। ये दोनों क्रियाएं सभी कर सकते हैं।
बस हार्ट पेशेंट के लिए मना है कुंजल करना, और बाकी वो बता देगा कि किसको करना है किसको नहीं करना है। तो ये तो 2 चीज़ मैंने बताई। तीसरा, उपवास। उपवास लाजवाब है। कभी भी आपको ऐसी समस्या आए तो 1 दिन का उपवास कर लें। उपवास से जो जो हमारा शरीर की ताकत खाना पचाने में लग रही थी, वो खाना पचाने में नहीं लगेगी, तो अब वो आपका रोग को दूर करने में शरीर लगा देगा। और उपवास भी ऐसा करना है, नींबू पानी, गर्म पानी नींबू के ऊपर, या फिर सब्जियों के जूस के ऊपर, फलों के जूस के ऊपर भी कर सकते हैं। लेकिन सबसे अधिक फायदेमंद होगा नींबू पानी गर्म के साथ। अब मैं आपको बोलूँ आपको आहार में क्या लेना है। रोग की शुरुआत में बिल्कुल हल्का खाना, यानी फलों का जूस या सब्जियों का जूस ले लें, और उसके बाद जौ का उबला पानी यानी बार्ली वाटर वो भी ले लें। थोड़ा गुनगुना रहने पर ही लें, ठंडा करके नहीं लेना है। उसमें नींबू भी निचोड़ सकते हैं, आप चाहें तो उसमें शहद भी मिला सकते हैं। तो जौ का, उसके बाद बोलूँगी गर्म दूध में हल्दी और लहसुन डाल के या अदरक डाल के ले सकते हैं। जो लोग लहसुन नहीं लेते वो बिल्कुल हल्दी और अदरक डाल के लें, उबाल करके। खजूर भी डाल दें ताकि आपको खाने में, उसको पीने में स्वाद भी लगे, और खजूर भी कफ को दूर करता है। और इसके बाद मैं बोलूँगी अपने आहार में अदरक, प्याज, लहसुन, मूली, संतरा, नींबू इनका प्रयोग करें, क्योंकि संतरा और नींबू ये भी कफ को निकालने में सहायता देते हैं। विटामिन सी से भरे हुए हैं। विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में जाएगा तो वो शरीर की सर्दी की समस्याओं से निजात दिलाएगा। और दूसरा, मूली, ये कफ को बाहर निकालने में सहायता देती है। तो मूली भी आप नमक और काली मिर्च छिड़क के खा सकते हैं। उससे भी आपको कफ बाहर ढीला होकर निकलेगा तो आराम मिलेगा। तो ये तो मैंने थोड़ी सी चीज़ें बताई है कि जब रोग ठीक हो जाए तब आप हल्का खाने से शुरुआत करें। पतली खिचड़ी है, दलिया है, ऐसी चीज़ लें, और गरम लें, ताजी लें। तो ये तो उसके बाद आप धीरे धीरे सामान्य खाने पर आ सकते हैं। अब मैं आपसे बोलूँगी कि आपको योग में क्या करना चाहिए। कुंजल और आपने जल नीति तो कर ली, लेकिन थोड़े से आसन है, क्योंकि हमें आसन ऐसे करने हैं जो हमारे लंग्स की ताकत को बढ़ाए, उनमें खिंचाव पैदा करे, तो जिससे वहाँ पर अधिक से अधिक ऑक्सीजन जाए। अब इसके लिए मैं आपको सूर्य नमस्कार का तो वीडियो डाल दूँगी। सूर्य नमस्कार करके नहीं दिखा रही हूँ, सूर्य नमस्कार का मैं वीडियो डाल दूँगी। आप उससे देख करके सूर्य नमस्कार सीख सकते हैं। सूर्य नमस्कार से एक तो एनर्जी आती है, शरीर में हीट आती है, और सुबह उगते सूरज के सामने करेंगे तो इसके इतने बेनिफिट हैं कि आप हमेशा के लिए फिट और मजबूत बने रहेंगे। अब सूर्य नमस्कार के बाद आपको क्या करना है ये मैं बताती हूँ। तिर्यक ताड़ासन, फिंगर्स को इंटरलॉक करें, सांस भरें। आप देखेंगे ब्रीद आउट करते हुए राइट साइड बेंड हो जाए। अभी लेफ्ट साइड का जो आपका फेफड़ा है खींच रहा है। लंबी गहरी सांस भरें, छोड़ें। श्वास प्रश्वास के साथ आधा मिनट रुके, फिर सांस भरते हुए सीधे और दूसरी तरफ ब्रीद आउट करते हुए जाइए, और फिर से लंबी गहरी सांस भरें, छोड़ें। आप इस समय राइट साइड का फेफड़ा खींच रहा है, उसके अंदर अधिक मात्रा में ऑक्सीजन जाएगी, और हमें खिंचाव देखें, ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ाना है, और धीरे धीरे ब्रीद आउट करते हुए नीचे आ जाए। ये एक आसन मैंने आपको बताया खड़े होके। सूर्य नमस्कार तो करना ही है। इसके बाद बोलूँगी उष्ट्रासन करिए। उष्ट्रासन के लिए इसमें भी देखिए बहुत अधिक खिंचाव है आपके फेफड़े में। आंखें बंद, लंबी गहरी सांस भरे, छोड़े। जो लोग ऐसे नहीं कर सकते वो ऐसे कर लें, क्योंकि मैंने बोला फेफड़ों में खिंचाव देना है, वहाँ रक्त का संचार बढ़ेगा, प्राण का प्रवाह बढ़ेगा, तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि वहाँ की जो समस्या है धीरे धीरे हल हो रही है। अब मैं आपसे बोलूँगी गोमुख आसन, बहुत अच्छा आसन है, और ये लंग्स में देखिए कितनी अच्छी तरीके से, क्यों लंग्स ही नहीं, मैंने बोला इसमें योग के अंदर जितने भी आसन है,
शरीर के कितने कितने अंगों को स्वस्थ बनाते हैं खिंचाव देकर। तो गोमुख आसन भी बहुत सारे अंगों को खिंचाव देकर स्वस्थ बनाता है। मगर अभी मैं आपसे इसकी बात कर रही हूँ फेफड़ों की। तो देखिए, जब लेफ्ट ऊपर है तो लेफ्ट साइड का फेफड़ा खींच रहा है और दूसरा वाला दबाया जा रहा है। श्वास लंबी गहरी लेंगे, श्वास प्रश्वास के साथ आधा से 1 मिनट रुके और उसके बाद ब्रीथ आउट करते हुए रिलैक्स हो जाए। इसको दूसरी तरफ से भी करेंगे, तो मैं अब आपको पीछे से दिखाती हूँ कि कैसे करना है। कंधे पीछे की ओर खींचे हुए, लंबी गहरी सांस लेंगे, छोड़ेंगे, आंखें बंद और यहाँ भी 1 से 2 मिनट रुकने के बाद ब्रीथ आउट करते हुए रिलैक्स हो जाए। अभी मैंने आपको कुछ ज़्यादा आसन नहीं बताया, मात्र मैंने आपको 3 आसन बताया। अब मैं बोलूँगी भुजंग आसन। मैं बहुत थोड़े से आसन बता रही हूँ कि जिन्हें आप करके फिट रह सकते हैं। भुजंग आसन बहुत अच्छा आसन है। आप जो लोग कुछ नहीं कर सकते वो भुजंग आसन का अधिक बार अभ्यास कर लें। देखिए, आप ऐसे भी कर सकते हैं। जिन लोगों से अभी मैं बताऊंगी जैसे नहीं होगा तो ऐसे कर लें। कोहनी जमीन पर टिका लें, सांस भरते हुए अपने सिर को पीछे की तरफ मोड़ लें और ब्रीथ आउट करते हुए ऐसे रिलैक्स हो जाए। और जो लोग कर सकते हैं पूरा लंग्स खोलें, गर्दन पीछे, लंबी गहरी श्वास भरें और छोड़ें। मैं आपको 2-3 तरीका बता देती हूँ, आप कुछ भी कर लें, लेकिन करें रिपीटेशन में। इसका अभ्यास तो 5 मिनट के लिए। सांस भरते हुए अपने टंग को रेज करें, कंधे पीछे की ओर खींचे हुए, ताकि दोनों फेफड़ों में खिंचाव मिलेगा। श्वास भरें, श्वास छोड़ें और ब्रीथ आउट करते हुए रिलैक्स। हो सकता है आप 1 मिनट भी न रुक पाए, आधा मिनट ही रुक पाए, तो आधा मिनट के लिए कई बार कर लें। धीरे धीरे समय सीमा बढ़ जाएगी आपकी। अब मैं भुजंग आसन के बाद बोलूँगी सर्वांग आसन। ये सर्वांग आसन एक ऐसा आसन है जो सिर से पांव तक सभी लोगों में बहुत लाभ पहुंचाता है। इसके लिए जो लोग इस तरह हवा में मतलब नहीं उठा सकते, वो इतना भी उठा लेंगे तो चलेगा। आप अपनी क्षमता के अनुसार उठाएं और मैं इसका सही पोज बना के बताती हूँ। आंखें बंद, लंबी गहरी श्वास लेंगे, छोड़ेंगे। श्वास प्रश्वास के साथ लगातार 2 से 5 मिनट। 2 मिनट तो रुके। अगर 2 मिनट नहीं रुक पा रहे तो शुरुआत मैंने बोला आप आधा मिनट, 1 मिनट कैसे भी रुके, फिर रिपीटेशन कर लें 3 से 4 बार और ब्रीथ आउट करते हुए धीरे से पैरों को नीचे ले आए, हाथ को पीछे ले जाए, पोस्चर रिलैक्स हो जाए। ये था सर्वांगासन। सर्वांगासन के बाद में बोलूँगी मत्स्यासन। मत्स्यासन भी बहुत अच्छा आसन है, खास करके फेफड़ों के लिए बहुत अच्छा है। जो लोग मेरी तरह पद्मासन लगा के कर सकते हैं वो पद्मासन लगा के कर ले। देखिए, सिर का ऊपरी टॉप वाला भाग जमीन पर है, यानी पूरी मैंने सिर को ऐसे मोड़ लिया है तो फेफड़ों में बहुत खिंचाव है। कोहनी जमीन पर है, घुटने भी जमीन पर है और अंगूठे वगैरह पकड़ रखे हैं। अगर आपसे ऐसे नहीं बनता है तो आप ऐसे बना लें, क्रॉस लेग में बना लें, जैसे आपसे बन रहा है। और यहाँ भी आप 1 से 2 मिनट रुकेंगे और धीरे से सांस भरते हुए रिलैक्स हो जाएंगे। ये था मत्स्यासन। मत्स्यासन के बाद में बोलूँगी सेतुबंध आसन। सेतुबंध आसन के लिए ये देखिए, श्वास भरे, श्वास छोड़े। यहाँ भी आप देखेंगे फेफड़ों में बहुत खिंचाव है। 1 मिनट तक रुके और फिर ब्रीथ आउट करते हुए धरती पर आ जाए, पैरों को सीधा कर दे, रिलैक्स हो जाए। हमारे योग में इतने अच्छे आसन हैं, अधिकतर आसन आपको खिंचाव दे दें, लेकिन मैं बिल्कुल थोड़े से आपको बता रही हूँ कि इन्हें आप करके अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं। और अब मैं बोलूँगी सिंहासन।
सिंहासन का मैं बाद में करके प्राणायाम की बात बताऊंगी। प्राणायाम भी इसमें बहुत लाभदायक है, क्योंकि श्वास का प्राणायाम में हम श्वास को ही तो नियमित करते हैं, और श्वास के जरिए जब सही ढंग से हम श्वास लेंगे छोड़ेंगे तो उसका फेफड़ों पर ही सीधा प्रभाव जाएगा और वहाँ प्राण का प्रवाह बढ़ेगा, तो हम रोग मुक्त होने में बहुत कम समय लगेगा। अगर आप रोज करते हैं तो ये दिक्कतें नहीं आएंगी आपको। प्राणायाम में देखिए क्या करना है, कपालभाति, भस्त्रिका, अनुलोम विलोम और उज्जाई। बस मैं यही बोलूँगी, शुरुआत आप चाहे 1-1 मिनट के लिए सब कर लें, फिर धीरे धीरे अभ्यास को बढ़ाएं। कभी जब आपको फेफड़ों में दिक्कत है तो एकदम बहुत प्रेशर नहीं डालना है। आप 1-1, 2-2 मिनट के लिए सारे प्राणायाम कर लें, और जैसे जैसे आपका रोग ठीक होता जाएगा वैसे वैसे आप फिर समय सीमा बढ़ा सकते हैं। अब मैं आपको सबसे पहले कपालभाति प्राणायाम करके बताती हूँ। कपालभाति प्राणायाम के लिए आप अगर पद्मासन में बैठ सकते हैं बैठिए, नहीं बैठ सकते तो क्रॉस लेग बैठिए, वज्रासन में बैठिए, लेकिन सिंपल सीधे बैठना है। पीठ सीधी हो, कंधा सीधा हो, सिर भी सीधा हो। आंखें बंद कर लेंगे और लंबी गहरी श्वास एक के छोड़ दे। नाउ कपालभाति। कपालभाति में मैंने स्लो मोशन में स्टार्ट किया, फास्ट किया, स्लो करके बंद कर दिया। और इसका अभ्यास मैंने बोला शुरुआत में चाहे आप 1 मिनट ही करें, लेकिन जैसे जैसे समय सीमा बढ़ाएंगे आपका रोग बहुत जल्दी ठीक होता चला जाएगा। कपालभाति लंग्स की सारी गंदगी को बाहर निकाल देता है। अब कपालभाति के बाद मैंने बोला भस्त्रिका, जिसमें आपको जल्दी जल्दी श्वास लेना छोड़ना है। हाँ, हार्ट पेशेंट, ब्लड प्रेशर वाले इसको बहुत धीमी गति से करेंगे, बहुत धीरे धीरे। बस ऐसे। और बाकी लोग इस स्पीड से करें। इसको करते ही आपके शरीर में हीट आएगी जो आपके कफ को दूर करेगा, कफ की समस्या से निजात दिलाएगा। ये सबसे अधिक फेफड़ों के लिए बहुत अच्छा ये प्राणायाम है, क्योंकि फेफड़ों की शक्ति, इससे लंग्स की शक्ति ही बढ़ती है। कपालभाति भस्त्रिका के बाद अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम में लेफ्ट से शुरू करेंगे, सांस लेना, राइट से छोड़ा, राइट से लिया, लेफ्ट से छोड़ा। ये क्रम हमें अभी शुरुआत में बोला 1 से 2 मिनट, मैं आपको थोड़ा सा करके दिखा रही हूँ। ये था अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम के बाद मैं आपसे बोलूँगी कि आप एक उज्जाई प्राणायाम जरूर करें। उज्जाई प्राणायाम फेफड़े और लंग्स दोनों को प्रभावित करता है। इसका भी 1 मिनट अभ्यास करेंगे, बाद में बढ़ा देंगे समय सीमा। तो ये मैंने आपको अभी 4 प्राणायाम बताए, आप इनको करिए, करके निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा। और इसके बाद मैंने बोला था सिंहासन। सिंहासन मैं आपको करके दिखा रही हूँ, एक बार दिखा रही हूँ, आपको कम से कम 3 से 5 बार करना है। सिंहासन के लिए आपको क्या करना है, वज्रासन में बैठें, पैरों को फैला दें। मगर जिनको आपको घुटने मोड़ने में दिक्कत है तो मैं उनसे अपनी क्लास में बोलती हूँ पाँव लंबे फैला लो। कुछ लोगों को घुटने मोड़ने में, घुटने में दर्द होने से नहीं फैला, मोड़ के नहीं रख पाते,
तो पाँव लंबे फैला के बस हाथ को ऐसे रख लें और ऐसे झुक जाए। जीभ को पूरी बाहर निकालना है और श्वास भर लेंगे पहले, फिर श्वास छोड़ते हुए शेर की तरह दहाड़ना है। मैं एक बार और देखना यहाँ पर है ताकि आँख की भी ज्योति बढ़ेगी उससे। तीन से 5 बार करने के बाद गले की मसाज भी करेंगे और गले की मसाज करने के बाद बस इतना अभ्यास आप कुछ दिन कर लें, आप देखेंगे कि आपका रोग सदा के लिए ठीक हो गया है। लेकिन जिन लोगों की प्रवृत्ति बचपन से है, अधेड़ावस्था में आ गए हैं, तो इनका अभ्यास प्रतिदिन करें। अपने आहार का ध्यान रखें, प्राणायाम और आसन का रोज अभ्यास करें। और जो मैंने बोला कि आपको एक आहार कैसा लेना है, पानी कोशिश करके गर्म पिए, तुलसी को भी अपने इन चीज़ों में शामिल करें, काढ़ा उसका ले सकते हैं। इन चीज़ों को करके आप निश्चित रूप से आराम पाएंगे। मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करेंगे और अपने रोगों को दूर कर खुद को भी स्वस्थ बनाएंगे, औरों को भी बनाएंगे। नमस्कार, धन्यवाद।